आज आए हुए हैं मतकल, रायचूर रोड मतकल। दिखाते हैं गाड़ी कहाँ लगाए हैं, कितनी खूबसूरत जगह है। गर्मी में ऐसा ही रहना चाहिए। ये देखिए पूरा नीम का पेड़ है, झाड़, यहाँ पे गाड़ी लगाए हुए हैं। 11 पायलट लोड है। दिखाते हैं इसका पॉइंट किधर है। यहाँ पे 2 गाड़ी आ जाता है, एक पानी का आ जाता है, एक अपना है। ये देखो, दिखाते हैं दुकान का नाम MDKY, यही दुकान का नाम है। अब चलते हैं गन्ना का जूस पीने के वास्ते। वहाँ पे है, देखिए गन्ना का जूस पीते हैं। रस ऊख का रस, यही देखिए है, गन्ना का जूस पीते हैं।